अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये असील के अंडे जगह तो मैंने यहाँ बनाया था, मगर उसने अंडे दिए यहाँ। ये असील और हेवी बुप से मिक्स अंडे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस आज एक मुर्गी कुड़क है जो सेम है इसका असील का, मगर आज उसके नीचे मिक्स अंडा दे देता हूँ। दो इसमें दे देता हूँ, दो दूसरा बकाया ये भी धूप के अंडे उसके नीचे रख देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दोनों असील हैं, मगर उसके अपने नहीं, उसके दूसरा एक असील से हैं। और ये दोनों जो अभी चूज़ा उसके साथ था, ये दो मिक्स हैं, यानी वो असली ही मिक्स है। ये तीनों अंडे एवी बुप से हैं और एक अंडा फ्रांसी और हेवी बुप से मिक्स है। अभी जाके वो मुर्गी को लेके आता हूँ। उसके अपने ही अंडे जो उसके अपने अंडे हैं दो उठाऊंगा, और उसके साथ दूसरा हेवी बुक के अंडे हैं। उसके साथ मैं हेवी बुक के पूरे अंडे लेके आऊँगा, और असील के जो अभी वो मुर्गी कड़क है, अंडों पे बैठा है आज से, तो उसका दो अंडा लेके आऊँगा। इसका ये है कि ये मिक्स में इंशाल्लाह देखते हैं कौन सा क्या निकलता है। फिर इसमें हम ये प्रैक्टिकल आ जाता है तजुर्बा कि इसमें से जब मुर्गा अगर आएगा या मुर्गी आएगा तो वो किस शेप में आएगा, यानी इसका डिज़ाइन कैसा, मसलन हेवी बुक की तरीके से अंडा देगा अगर मुर्गी होएगा। तो अक्सर हम इसकी फिर मुर्गी रखते हैं, यानी मुर्गा और मिक्स का नहीं रखते दूसरे, तो हम मुर्गी रखते हैं। तो फिर उनका अंडा का हम देखते हैं कि मसलन अभी ये मिक्स है, ये फ्रांसी और हेवी बुक से मिक्स है माशाल्लाह। ये तकरीबन कड़क तक वो 20 या 25 अंडा देते हैं। ये जो मिक्स है इसने दिया था तकरीबन 20 से ऊपर अंडा दिया था, तो हमने गिनती नहीं किया था, मगर 20 से ज़्यादा दिया था। और हैवी बुक माशाल्लाह वो एक मारूफ ब्रांड है, तो वो माशाल्लाह अंडा ज़्यादा देते हैं। अभी मुर्गी को लेके आता हूँ। माशाल्लाह तबारक रहमान, आप लोग देख सकते हैं उसने अंडा कहाँ, एक खजूर के जो एक हॉल है खजूर में, तो उसके अंदर से दिया था यहाँ। माशाल्लाह अभी मैं लाइट को बंद करके उसे उठाऊंगा तो ऐसा वो उठ जाएगा, फिर भाग जाएगा यहाँ। अभी माशाल्लाह ये खजूर को कीड़ा निकाल लिया था, यहाँ हॉल था, तो उसने एक अच्छा ज़बरदस्त जगह ढूंढा। माशाल्लाह माशाल्लाह तबारक रहमान। इसके अपने अंडे ही एक दो जो लंबे लंबे अंडे इसके हैं, एक दो तीन चार पाँच, दो तीन पाँच छः अंडे, इसके 7 अंडे इसके अपने हैं, बकाया हेवी बुक का है। इसके अंडों को दो उठाऊंगा, बकाया हेवी बुक का उठाऊंगा। माशाल्लाह तबारक रहमान। अभी टोटल अंडा तकरीबन 17 है। अभी मुर्गी को रख देता हूँ इसमें, लाइट को बुझा देता हूँ, मुर्गी को रख देता हूँ यहाँ। माशाल्लाह अभी मुर्गी को मैंने अंडों पे बिठा दिया है। माशाल्लाह वो माशाल्लाह तबारक रहमान, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। अभी लाइट को बुझा देता हूँ, फिर ऐसा नहीं है कि वो अंडों को किसी को बाहर करे किसी
वो अंदर से छोड़ दे वो। माशा अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, तबारक रहमान, माशा अल्लाह। अभी दाना पानी सुबह सुबह इंशाअल्लाह रख देता हूँ कि वो फिर इसका बस से बाहर न जाए। फिर अगर जाएगा तो फिर वो अपनी जगह जाएगा, वहाँ पे बैठेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो आप लोगों ने इतना सपोर्ट दिया है।